Tune into Sports 360 with Ahmed Hamad. पेरिस ओलंपिक्स, मनु भाकर की पिस्तौल की कीमत क्या थी? जी हाँ, पेरिस ओलंपिक में भारत की नुमाइंदगी करने वाली शूटिंग के मुकाबले में भारत के लिए सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाले मनु भाकर की पिस्तौल की रकम ने मद्दाहों के होश उड़ा दिए। सोशल मीडिया पर खबरें गर्दिश कर रही हैं कि ओलंपियन मनु भाकर की पिस्तौल की कीमत हैरानकुन तौर पर तकरीबन 1.5 लाख से लेकर 1,85,000 भारतीय रुपए की थी। ताहम शूटर मनु भाकर ने अपनी पिस्तौल के हवाले से पुरजोश मद्दाहों को बताया कि नहीं, ये मुख्तलिफ दीगर अवामिल पर भी मुनहसर करता है कि आप कौन सा मॉडल खरीद रहे हैं, आया कि सेकंड हैंड है या अपनी मर्जी के मुताबिक बनवा रहे हैं। अलबत्ता ये एक बार की इन्वेस्टमेंट है, जिसके बाद जब आप एक मकाम पर पहुंच जाते हैं तो कंपनियां आपको खुद अपनी पिस्तौल मुफ्त देती है। Keep on watching Sports 360 with Ahmed Hamad for latest news, views, and interviews of sports personalities from around the world.